अरे अरे क्या कर दी? बैठ के उतरा। बैठ के बुआ बनाऊंगा, कमर में दर्द कर रहा है, क्या करूँ। बैठ के मालपुए बनेंगे आज? हाँ, सारा दिन कल खड़े होके बनाए गुजिया नमकीन, अब कमर में दर्द कर रहा है मुझे, तो इसलिए इस पे सिलाप पे भाई बैठ तो के यहीं पे बैठ के मालपुए तलेंगे अब। और ये क्या है? अब मलपुआ और देखो इस मालपुए का बैटर है, इसके अंदर आपने क्या क्या डाल दिया है, जल्दी बताएं। ड्राई फ्रूट डाले हैं, इलायची डाले हैं, केला, दूध, चीनी सब डाले हैं। ओहो टेस्टी तो लग रहा है। पुआ बनाती हूँ, अच्छा पहले पुआ बना के रख लूंगी, फिर आगे कुछ बनाऊंगे। अच्छा गाइस, तो यहाँ पे मम्मी ये कर रही है। तो आप लोग का बन गया या नहीं बन गया कमेंट में जरूर बताइएगा। हैप्पी होली, जय माता दी, राधे राधे। आइए होली खेलते हैं, ठीक है। बाय गाइस, मालपुए खाओ।